Hello guys, welcome back in my YouTube channel. So today we will talk about sneezing. Have you ever wondered why do we sneeze? यह हमारी बॉडी का एक मैकेनिज्म है जिससे हमारी नोज को क्लियर रखा जा सके। हमारे इंडिया में छींक को लेकर कई मान्यताएं हैं, जैसे छींक को अपशगुन माना जाता है, पर साइंस यह सब नहीं मानती। जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल जैसे पोलन, डस्ट, स्मोक आदि हमारी नेजल ट्रैक्ट में एंटर करते हैं, नोज टिकर्ड और इरिटेट होने लगती है, तब हमारी बॉडी उस फॉरेन पार्टिकल को बाहर निकालने के प्रयास में एक रिस्पॉन्स देती है। उसे छींक या स्नीज कहते हैं। जब हमें सर्दी या जुकाम होता है तब राइनो वायरस हमारी नोज में स्टक हो जाता है, तभी इरिटेशन के कारण उसे बाहर निकालने के रिस्पॉन्स में हमें छींक आती है। सो गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी देन प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू सो मच।